अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ गज़नफ़र इकबाल चैनल मोबाइल रिपेयरिंग के साथ। आज जो हमारे पास मोबाइल है ये है क्यू मोबाइल E4। इसको जो है LCD का प्रॉब्लम है, तो इसकी जो है LCDs चेंज करनी है। तो ये कैसे चेंज करेंगे इसका भी हम आपको हल बताते हैं। ये देखें, पहले ये वाकई LCDs का मसला है या देखें ये LCD क्रैक हो चुकी है, टूट चुकी है, तो इसको हमें चेंज करना है। तो ये इसका हल हम बताते हैं आपको। काविया तो गर्म होना चाहिए। सबसे पहले ये वाली जो LCD है इसको उखोड़ना है हमने। तो देखते हैं कि इसको कैसे उखाड़ना है हमने। ये देखें, आपको नज़दीक करके दिखाते हैं हम। इसके जो पॉइंट्स हैं सीजर की मदद से ये इसके पॉइंट्स पकड़ने हैं आपने। ऐसे तो ये जो है ऐसे LCD जो उखड़ती आएगी। ऐसे उखाड़ लेंगे इसको। तो ये LCDs हमने जो है उखाड़ ली है। तो अब जो है इस LCD के जो पॉइंट्स थे उनको मुकम्मल आपने अच्छे तरीके से साफ करना है कावी के साथ, ताकि कोई पॉइंट जो है शॉर्ट ना रहे। जो हमने न्यू LCD लगानी है वो हमारे पास मौजूद है, न्यू LCD। तो अब न्यू LCD लगाने का ये तरीका है कि ये आप हीट गन की मदद से भी उखाड़ और लगा सकते हैं और काविया की मदद से भी लगा सकते हैं। इसके जो पॉइंट्स हैं, इन पॉइंट्स के ऊपर आपने पॉइंट्स के ऊपर पॉइंट रखने हैं इसके। ये देखें, कावी की मदद से ऐसे आप LCD को लगा सकते हैं। ये जो है बहुत ही आसान है। सारे पॉइंट्स पे इसके 37 पॉइंट आते हैं। 37 के 37 पॉइंट पे जो है आपने ग्राउंडिंग करनी है। कोई पॉइंट रह ना जाए। अगर कोई पॉइंट रह गया तो वो जो है डिस्प्ले नहीं देगी LCD। ग्राउंडिंग करने के बाद तसल्ली के लिए फिर दूसरी बार फिर आप ग्राउंडिंग करें। काम तसल्ली के साथ करना चाहिए। टाइम लगता है, जितना भी लग जाए, लेकिन काम तसल्ली के साथ करो। तसल्ली बख्श काम होना चाहिए। ये ना हो कि आप मोबाइल की ग्राउंडिंग करें और थोड़ी देर बाद वो फिर ख़राब हो जाए। नहीं, ऐसी बात नहीं होनी चाहिए। अच्छे तरीके से ग्राउंडिंग करें। कोई भी ब्रांड रह ना जाए।
तो अब ग्राउंडिंग के बाद हम जो है इसको चेक करने जा रहे हैं कि वाकई जो हमने एलसीडी लगाई है वो कामयाब हुई है या और चेंज करनी पड़ेगी। तो ये देखें, हमने एलसीडी जो लगाई है बिल्कुल क्लियर तौर पर कामयाब है, मुकम्मल डिस्प्ले के साथ। ये देखें दोस्तों, थैंक यू वॉच। आप हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियोस देखते रहें। इंशाल्लाह हम आपको अच्छी वीडियोस